बताओ मैं कौन सा पक्षी हूँ जो सही बताएगा, मैं अपने साथ घर ले जाऊंगा। अरे ये तो मोर है। अरे तुमने तो सही बताया। अब चलो मैं तुम्हें घर ले जाता हूँ। चलो अब तुम बताओ मैं कौन सा पक्षी हूँ। अरे तुम तो एक कबूतर हो। नहीं, तुम तो एक तोता हो। अरे विराट कोहली, तुमने तो गलत बताया और धोनी तुमने सही बताया। अब चलो मैं तुम्हें जंगल से घर ले जाता हूँ। अरे विराट कोहली, मैं इस रास्ते से जाने वाली आखिरी पक्षी हूँ। अगर तुमने सही नहीं बताया तो तुम जिंदगी भर यही भूखे प्यासे फंसे रह जाओगे। दोस्तों मेरी मदद करो, मुझे नहीं पता चल रहा है ये कौन सा पक्षी है। प्लीज तुम सफेद कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर लाइक करके कमेंट में बताओ कौन सा पक्षी है। मैं जंगल से बाहर चला